गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। ये सर अभी हमारे पास में आए हुए हैं इंदिरा नगर से और इनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी लोअर बैक में। इनका आज हमने कायरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट किया है अभी और थोड़ा सा एडजस्टमेंट बाकी है, वो अभी मैं करूँगा, वीडियो में दिखाएंगे। सर बताइए क्या प्रॉब्लम हो गई थी आपको? सर मेरे लोअर बैक में बहुत ज़्यादा पेन रहा करता था, जिसकी वजह से सोने में दिक्कत और अगर मैं ड्राइव करता था तो उसमें भी थोड़ी बहुत दिक्कत रहती थी मुझे। आज अभी हमने ट्रीटमेंट दिया, उसके बाद कैसा अभी आपको लग रहा है? उसके बाद मुझे बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील हो रहा है। मतलब कभी लग ही नहीं रहा कि जैसे मतलब बिल्कुल ही नॉर्मल, कभी ऐसा दर्द हुआ ही नहीं था। ऐसा नहीं। कोई मेडिसिन वगैरह दी हमने? मेडिसिन नहीं दी, ना कोई पिल्स दी, ना कुछ भी नहीं। नॉर्मल तरीके से सर, मतलब जैसा मैंने देखा था और उससे भी ज़्यादा मुझे यहाँ सेटिस्फाइड फील हुआ। चलिए, थैंक यू सो मच। एक परमिशन चाहिए, क्या वीडियो हम दूसरे पेशेंट को दिखा सकते हैं? बिल्कुल बिल्कुल। चलिए ठीक है, अभी हम एक इनका कायरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे, ठीक है? रिलैक्स लेटिए, रिलैक्स। लेफ्ट लेग में पिया इलियम है, ठीक है। इधर रिकॉर्डिंग हो रही? जी सर। ठीक है, आराम से लेटना, ठीक है? रिलैक्स लेटना, बस। चलो पैर को मोड़ी। रिलैक्स, रिलैक्स, बस। बैठ। स्वप्निल जी थोड़ा वॉक करके देखिए, बताइए कैसा फील कर रहे हैं आप? बैठिए, बताइए कैसा लग रहा है अभी आपको? सर बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील हो रहा है। रिलैक्स लग रहा है? जी जी जी। चलिए ठीक है, थैंक यू। और लोगों के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं जो लोग? मैं और लोगों से ये कहना चाहता हूँ, जिसे भी अगर बैक पेन या जैसी भी दिक्कत हो, यहाँ पर बिल्कुल आए, क्योंकि यहाँ सब ना कोई मेडिसिन, ना कोई पिल्स, ना कुछ भी, ऐसा कुछ नहीं दिया जा रहा है और बिल्कुल ही नेचुरल तरीके से। ठीक है, थैंक यू सर।